हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं डॉक्टर जाहिद अली और आप देख रहे हैं डॉक्टर अली लोक सेवा यूट्यूब चैनल से। क्या आपको गिरने की वजह से बैक पेन हो रहा है, 15-20 दिन हो रहे हैं या महीना हो रहा है, या काफ़ी टाइम से आप बेड रेस्ट पे गिरने की वजह से या कुछ चोट लगने की वजह से? अगर ऐसा है तो ऐसे ही एक पेशेंट से हम आज मिलने जा रहे हैं जिसको काफ़ी पेनफुल कंडीशन में हमारे पास लेकर आए थे। तो आज उनका ट्रीटमेंट हम 3-4 दिन से 5 दिन से हुआ है। आज उनका रिव्यू ले रहे हैं, देखते हैं पेशेंट का नाम और क्या प्रॉब्लम है और उनका एक्सपीरियंस लेते हैं। जो भी ऐसे पेशेंट है उनके लिए ये एक अच्छा रिव्यू रहेगा। बताइए, आपका नाम बताइए। नसीम बेगम। क्या तकलीफ थी आपको? हमारे मनके में गैप आ गया था 3 मनकों में। अच्छा, हाँ, यहाँ से फर्क होगा हमको। तो कैसा गिरे थे आप? क्या हुआ था? गिरे थे गाड़ी पे से गिर गए थे हम रनिंग में। अच्छा, औंधे मुँह गिर गए थे मुँह के बल। अच्छा, हम दवा खाने को गए, वहाँ पे कुछ भी फर्क नहीं था।